हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इजी एग्ज़ाम इस चैनल पर। फ्रेंड्स, हमने आपके लिए आपकी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए ऑनलाइन एग्ज़ाम टेस्ट बनाई है। इतिहास, भूगोल, राजनीति, करंट अफेयर्स आदि महत्वपूर्ण सब्जेक्ट पर हमने काफ़ी सारी टेस्ट आपके लिए तैयार की है। आप चाहे तो हमारे चैनल पर जाकर आपकी आवश्यकता अनुसार वीडियो देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस टेस्ट में करंट अफेयर्स तथा इतिहास, भूगोल, राजनीति से जुड़े कुल 30 प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल है। प्रत्येक प्रश्न को पढ़कर उत्तर देने के लिए 12 सेकंड का वक्त आपके पास होगा। जितना हो सके उतना सही आंसर देने का प्रयास करें। चलिए शुरू करते हैं।